गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो ये 28 मार्च 2023 का रिसेंटली वीडियो स्टार्ट। ये मेरे गेस्ट है, स्नो ट्रैक पे आए हुए। काफ़ी दूर के गेस्ट है, हैदराबाद से आए हैं। और देखिए इस तरह का स्नो आपको इस टाइम पे देखने को मिलेगा। डाइनकुंड पीक पोलानी मंता टेम्पल टू जोत ट्रैक का भी हमारा ट्रैकिंग हो रहा है। हेलो सर। हेलो। बढ़िया लग रहा है ना? बढ़िया लग रहा है। फ्रेश बर्फ दिख रहा है। मज़ा आ रहा है। थैंक यू सर। विवेक जी के साथ बहुत मज़ा आ रहा है। थैंक यू सो मच। ये आप देखते हो आसपास का व्यू।